everyone, welcome back to my channel कृष्वी की क्वीनडम। आज मैं सिर्फ आपके लिए व्लॉग कर रही हूँ। मेरे पास कोई भी टॉपिक नहीं है आज के लिए, मैं आज सिर्फ ऐसे ही व्लॉग कर रही हूँ, सिंपल, नॉट टॉपिक। एंड आज काफ़ी रेनी सीज़न है, मतलब रेनी सीज़न नहीं, बहुत अच्छा मौसम है। मैं आपको बाहर का व्यू दिखाती हूँ। एंड डोर इज़ ऑलरेडी ओपन्ड। ये मेरी बालकनी है। एंड इतना अच्छा ठंडा मौसम है ना आज का, सीरियसली आई लाइक दिस। एंड आप मेरे पीछे ये देख रहे होगे पार्क, या यहाँ पे मैं खेलने जाती हूँ। एक्चुअली ये मेरा पार्क है, मतलब मेरा तो नहीं है, ऑफ कोर्स मेरा कैसे ही हो सकता है, इतनी बड़ी तो मैं हुई नहीं हूँ। आज हम क्या करें, मैं कैसे गेस करूँ, मतलब मेरे हाथ से फ़ोन ना छूट जाए। एक्चुअली मैंने हल्के हाथों से पकड़ा होगा। पहले तो हम अंदर चलते हैं, फिर डिसाइड करते हैं। क्या आपको पता है, चलो फ्रेंड्स थोड़ी यहाँ पे बातें करते रहते क्योंकि तो अच्छा व्यू आ रहा है। आज या मैंने सोच लिया कि इस वीडियो का कोई ना कोई टॉपिक तो रखा जाए, वरना मैं वो हैशटैग डाल के क्या लिखूँगी। हाँ, मैंने टॉपिक रखा है कि मैं आपको बताने वाली हूँ कि मैं ऐसे ठंडे ठंडे मौसम में क्या करती हूँ। उसको जानने के लिए पहले हम चलते हैं अंदर। पहले हम डोर को कर लेते हैं बंद। छोटी हाइट होने के नुस्खे। अबे यार बंद हो जा, छोड़ो मेरे को, क्या चोर घुसता है तो उसके डंडे मारूंगी। वैसे इतनी हिम्मत मेरे पे है नहीं। आई एम रेडी एंड अभी मैं वन रील बनाने वाली हूँ। मतलब ऐसे मौसम में मैं ज़्यादातर यही प्रेफर करती हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू डू स्किन केयर, एंड उसके लिए मैं अपना हेयर टाई लूँगी। आई वांट वन लिप बाम। पहले तो क्रीम लगाते हैं भाई। बादल बरसा बिजोली, सांबर को पानी। आपको मैं पानी लगाने के बाद मिलती हूँ। वी विल अप्लाई दिस। एंड मैं ये वाली लिप बाम अप्लाई करने वाली हूँ। बिकॉज ये थोड़ा चमकती धमकती है। एंड आई विल अप्लाई सम ब्लश। मैं ज़्यादा ब्लश नहीं लगाने वाली हूँ, बिकॉज वो मैं अभी नहीं बताऊँगी, बाद में बताऊँगी। सम परफ्यूम। छिड़क जा भाई। या वी आर रेडी। अरे इस पे भी है। एंड मैं अपनी इस एस्थेटिक चप्पल को छोड़ के मैं सैंडल्स पहनती हूँ। दिस इज माय फाइनल लुक। लेट्स गो, हम अपना बैकग्राउंड पे चलते हैं। मैं चली बाहर एंड आई डोंट नो मैं इसे कहाँ पर रखने वाली हूँ। बस ऐसी जगह रखूँगी यहाँ पे गिरे ना,
वरना मेरी हड्डी पसली एक हो जाएगी। वैसे मैं तो चाहती हूँ फ़ोन गिर जाए, लेकिन मजबूर। फ्रेंड्स थैंक गॉड फ्रेंड्स, ये यहाँ पर ही गिरे, वरना नीचे गिर जाता तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक गड़बड़ हो गई है। फ़ोन तो चलो बच गया थैंक गॉड, लेकिन ये नहीं बचा। अब मैं शूट कैसे करूँगी?